हे गाइस, वेलकम टू अवर चैनल। यार वी आर अ बजट गेमर। यार हमारा बजट इतना ज़्यादा नहीं होता। टू बी ऑनेस्ट, आप में से कई सारे लोग गेमिंग पीसी बिल्ड करने के बारे में सोच रहे होंगे। यार गेमिंग पीसी बिल्ड करते समय सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है बजट की, क्योंकि आपका एक पर्टिकुलर बजट होता है। आपको उस बजट में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए होती है। अगर वही पीसी आप मार्केट में परचेस करना चाहते हो तो आपको काफ़ी महंगा देखने को मिलता है। तो यार हम आपके लिए कुछ एक ऐसा वीडियो जिस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप 15,000 के अंदर गेमिंग पीसी कैसे बिल्ड कर सकते हैं। सो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि यार हमने यहाँ पे एपीओ वगैरह यूज़ नहीं किया है। हमने यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड यूज़ किया है बेटर परफॉर्मेंस के लिए। और यार ये ग्राफिक्स कार्ड की वजह से आपको गेमिंग करते समय 50+ FPS तक के दे सकता है। और यार क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 1080p की क्वालिटी देखने को मिलती है, जो काफ़ी बेहतर मानी जाती है। सो यार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि हमने लास्ट में कुछ प्राइजेस की बारे में बात की और बेंचमार्क में भी हम सो गाइस अपन सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में। तो यार हमने यहाँ पे प्रोसेसर यूज़ किया है इंटेल की तरफ से इंटेल कोर i5 3570, जो कि थर्ड जनरेशन का है, जिसमें आपको देखने को मिलता है 4 कोर 4 थ्रेड एंड 3.4 गीगाहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी। और मैक्सिमम टर्बो फ्रीक्वेंसी की बात करें तो आपको 3.8 गीगाहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। कैश मेमोरी की बात करें तो आपको यहाँ पे 6 MB की कैश मेमोरी दी जाती है। पर इस प्रोसेसर को आप अभी Ryzen 3 1200 के साथ भी कंपेयर कर सकते हो। पर मैं ऐसा रिकमेंड करता हूँ कि आप इंटेल का ही प्रोसेसर यूज़ कीजिए, क्योंकि इंटेल का प्रोसेसर थोड़ा परफॉर्मेंस में ज़्यादा बेटर है एज़ कम्पेयर टू Ryzen 3 1200। तो यार अभी बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अभी रैम के बारे में। तो यार हमने रैम इसके अंदर यूज़ की है सैमसंग की तरफ से DDR3, जो कि 8 GB की है, जिसकी फ्रीक्वेंसी है 1600 मेगाहर्ट्ज़ तक के। सो आप रैम कौन सी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं, जो कि DDR3 होना चाहिए और जो आपको ईजिली मार्केट में अवेलेबल हो। हमने अभी सैमसंग का यूज़ कीजिए, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप सैमसंग का ही यूज़ करें, आप कौन सी भी कंपनी का रैम यूज़ कर सकते हैं। तो यार अभी बढ़ते आगे, अभी बात करते हैं स्टोरेज के बारे में। तो यार हमने स्टोरेज के लिए यहाँ पे यूज़ किया है हार्ड डिस्क, जो कि 500 GB की है। और बात करें अभी हार्ड डिस्क तो यहाँ पे 7200 RPM देती है आपको, बहुत ज़्यादा होता है 7200 RPM। और इन फ्यूचर आप हार्ड डिस्क की जगह SSD के साथ भी जा सकते हो। सो यार अभी बढ़ते आगे और बात करते हैं GPU के बारे में, यानी ग्राफिक कार्ड के बारे में। तो यार हमने यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड यूज़ किया है GTX 1060, जो कि 6 GB वेरिएंट है। ये आपको लोकल मार्केट में इजीली अवेलेबल भी हो जाएगा। और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है 60+ FPS, और कुछ गेमिंग सेटिंग में आपको 100+ FPS भी देखने को मिलेगा। तो क्वालिटी की बात करें तो आपको गेमिंग करते समय आप 1080p की क्वालिटी के साथ आराम से गेमिंग कर सकते हो। फिर बढ़ते आगे और बात करते हैं अभी मदरबोर्ड के बारे में। तो यार हमने यहाँ पे मदरबोर्ड यूज़ किया है H61, जो कि जेब्रॉनिक्स कंपनी का है। आप कौन सी भी कंपनी का भी H61 सीरीज़ का मदरबोर्ड यूज़ कर सकते हो, जो कि बेसिक सा मदरबोर्ड है। अभी बात करते हैं सबसे लास्ट पार्ट, जो कि है कैबिनेट एंड पावर सप्लाई। तो यार कैबिनेट एंड पावर सप्लाई के लिए आप बेसिक पीसी का कैबिनेट और पावर सप्लाई यूज़ कर सकते हो, जो आपको लोकल मार्केट में इजीली अवेलेबल भी हो जाएगा। तो मैं यार आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप यही वीडियो के साथ जाइए, आपको अगर 15,000 के अंदर गेमिंग पीसी बिल्ड करना हो तो। सो गाइस, आपको भी बेंचमार्क देख के पता चल गया होगा कि यार इसकी परफॉर्मेंस कितनी ज़्यादा बेटर है। यार एक बजट गेमिंग पीसी है, तो यार 15,000 के अंदर आप ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, फिर भी यार इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। और अभी देखते हैं कुछ प्राइस लिस्ट के बारे में। तो यार प्राइजेस में थोड़ा वेरी हो सकता है, क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है।
सो देखते हैं अभी प्राइस लिस्ट। सो यार सबसे पहले जैसे कि मैंने वीडियो में कहा था कि यार हमने यहाँ पे इंटेल का प्रोसेसर यूज़ किया है, तो यार उसकी प्राइस थी 2200। उसके बाद यार हमने ग्राफिक्स कार्ड GTX जो यूज़ किया है 1060, उसकी प्राइस थी 6600। रैम की बात करें तो यार रैम हमने जो यूज़ किया था उसकी प्राइस थी 2200। एंड पावर सप्लाई जो कि 450 वैट का था, और कैबिनेट, ये दोनों की प्राइस थी 1200। यार मदरबोर्ड की बात करें तो यार मदरबोर्ड की प्राइस थी 2400। एंड जो हार्ड डिस्क हमने यूज़ की थी यार, हार्ड डिस्क की प्राइस थी 1300। सो यार जैसे कि मैं पहले भी कह चुका हूँ कि यार लॉकडाउन की वजह से थोड़ा प्राइसेस में वेरी हो सकता है, फिर भी ये आपको पीसी 16,000 के अंदर हो जाएगा आपका पीसी ये बिल्ड। सो यार ये था हमारा पीसी बिल्ड अंडर 15,000। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है यानी 15,000 के ऊपर, तो यार आप ये वीडियो रेफ़र ना करें। हम आपके लिए अपलोड करने वाले हैं एक नई वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कि आप 25 से 30,000 के बीच में काफ़ी अच्छा गेमिंग पीसी कैसे बिल्ड कर सकते हैं। अगर वीडियो रिलेटेड एनी क्वेरी या डाउट हो तो यार आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे वीडियो की इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यार मिलते हैं अभी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।